press the bell icon to get first notification of tech in this new video। नमस्कार दोस्तों, ये मेरा पहला पीसी बिल्ड है। सारे पार्ट्स मैंने अमेज़न से ऑर्डर किए हैं और मैं आपको इस वीडियो में स्टेप टू स्टेप पीसी बिल्ड सिखाऊंगा, तो चलिए देखते हैं। मैंने सारे पार्ट्स टेबल पे अनबॉक्स करके रख दिए ताकि आपको अंदाजा आ सके कि पीसी बिल्ड में क्या ज़रूरी चीज़ें हैं। सबसे पहले है कैबिनेट सर्कल का CC 830। यहाँ पे फ्रंट में आपको USB 3.0 और प्लस टॉप फैन के कंट्रोलर्स मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे ऊपर से ही आप हार्ड डिस्क एक्सटर्नल कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अंदर आपको काफ़ी अच्छा लुक मिल जाता है। आप हार्ड डिस्क को डायरेक्टली स्पेसिफिक कंपार्टमेंट में सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने प्रोसेसर में लेटेस्ट इंटेल का Kaby Lake Core i7 7700 के एक अनलॉक प्रोसेसर चूज़ किया है। मदरबोर्ड में हमने Asus का Z270F मदरबोर्ड चूज़ किया है, जो लेटेस्ट फंक्शनैलिटी के साथ USB 3.1 एंड USB Type-C कनेक्टर्स के साथ आपको मिल जाता है, जो लेटेस्ट Kaby Lake प्रोसेसर्स को सपोर्ट करता है और ये मदरबोर्ड ओवरक्लॉकिंग को भी सपोर्ट करता है। यहाँ पे रैम में हमने Corsair की 8GB DDR4 2400 mAh की रैम चूज़ की है और CPU कूलर में हमने सिंपल टावर टाइप का एयर कूलर चूज़ किया है। यहाँ पे है पावर सप्लाई, जो Corsair का 650 वाट का पावर सप्लाई है और स्टोरेज में हमने सैमसंग की 240GB की SSD और WD की 2TB की हार्ड डिस्क चूज़ की है। तो चलिए सारे पार्ट्स हमने दिखा दिए हैं, अब पीसी बिल्ड शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके मदरबोर्ड को अनबॉक्स करके उसे उसके बॉक्स पर ही रखना ज़रूरी है। उसके बॉक्स पर रखिए ताकि कोई पार्ट डैमेज ना हो। यहाँ पे है उसका CPU सॉकेट और यहाँ पे है उसका कवर, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ताकि उसके पिन्स को कुछ नुकसान ना हो। यहाँ पे है 3 PCI स्लॉट ताकि आप 3 ग्राफिक्स कार्ड चला सके। यहाँ पे है रैम स्लॉट और यहाँ पे है CPU ओवरक्लॉकिंग की पिन, प्लस उसे पावर सप्लाई करने की 8 पिन पावर कनेक्टर और यहाँ पे है 6GB इंटरफेस वाले SATA कनेक्टर, M.2 SSD कनेक्टर और यहाँ पे है फ्रंट कनेक्टर के पिन्स और यहाँ पे है साउंड का मॉड्यूल और यहाँ पे है बैक कनेक्टर्स, USB 3.0 के 4 पोर्ट और USB 3.1 भी दिया गया है। और अब बारी आती है प्रोसेसर इंस्टॉलेशन की, तो चलिए उसे इंस्टॉल करते हैं। तो प्रोसेसर कुछ इस टाइप का आता है। सबसे पहले आपको CPU सॉकेट ओपन करना है इस तरह से पिन को अनलॉक करके। यहाँ पे आप देख सकते हैं CPU को आप इस तरह से होल्ड कीजिए और यहाँ पे आपको जो 2 गैप दिख रही है उसे मैच कीजिए और CPU को सिंपली रख दीजिए केयरफुली, ताकि उसकी जो गोल्डन पिन है उसे नुकसान ना पहुँचाए। उसके बाद CPU सॉकेट को ऐसे क्लोज कर दीजिए और पिन को लॉक कर दीजिए। जैसे ही पिन लॉक करेंगे प्लास्टिक कवर ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। आपका CPU इंस्टॉल हो चुका है। अब बारी आती है CPU कूलर इंस्टॉल करने की। यहाँ पे CPU कूलर के सारे पार्ट्स है और ये पीसी बिल्ड का मेरी मानिए तो सबसे हार्डेस्ट पार्ट है। तो सबसे पहले मदरबोर्ड को उल्टा दीजिए क्योंकि CPU कूलर की सपोर्टेशन की बैक प्लेट इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ये बैक प्लेट सारे चिपसेट यानी कि AMD हो, इंटेल, सबको सपोर्ट करता है, सारे मदरबोर्ड को, ताकि इसमें अलग अलग टाइप के सॉकेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको पर्टिकुलरली यहाँ पे 1115 टाइप का मदरबोर्ड है, तो बीच के सॉकेट में आपको स्क्रू यहाँ पे नीचे से सेट करना पड़ेगा। तो इस तरह से स्क्रू को यहाँ पे इंस्टॉल कर दीजिए। ऐसे 4 स्क्रू है तो चारों को ऐसे इंस्टॉल कर दीजिए और चारों स्क्रू को फिट कर दीजिए। उसके बाद मदरबोर्ड को उल्टाइए और यहाँ पे एक की दी गई है, तो सारे स्क्रू मॉड्यूल्स को आप स्क्रू ड्राइवर से फिट कर सकते हैं। और यहाँ पे है CPU कूलर, तो सिंपली फैन को इस तरह से रिमूव कर दीजिए और सिर्फ हीट सिंक को हाथ में होल्ड कीजिए और यहाँ पे जो कॉपर की हीट पाइप्स दी गई है वो डायरेक्टली CPU के कांटेक्ट में आएगी और बहुत ही अच्छी तरीके से हीट ट्रांसफ़र हो जाएगी और वो CPU से बाहर हो जाएगी।
ये ऊपर फिट करने का मॉड्यूल है, तो वो भी हर एक टाइप के CPU सॉकेट के साथ कंपेटेबल है, तो उसका भी स्क्रू आपको बहुत अच्छी तरीके से केयरफुली सेट करना है। वो सारी चीज़ें आपको पर्टिकुलर CPU कूलर के मैनुअल में मिल जाएगी। तो इस तरीके से जो 1115 का मदरबोर्ड है चिपसेट का, उस तरह से मैंने इसे सेट कर दिया है। उसके बाद इस तरह से आपको इसमें इंस्टॉल करना है, और सबसे पहले कुछ भी देखे बिना आपको डायरेक्टली सेट करके देखना है कि आपने जो सेटिंग्स किए हैं वो मैच कर रहे हैं कि नहीं। तो ऐसे सिंपली CPU के ऊपर रख के आप चेक कर सकते हैं और स्क्रू को ऐसे देख सकते हैं कि वो मैच हो गए कि नहीं। उसके बाद हीट सिंक को साइड में रख दीजिए। अब आपको CPU के ऊपर थर्मल पेस्ट अप्लाई करनी है ताकि हीट कांटेक्ट बना रहे और हीट ट्रांसफ़र हो सके। उसके लिए आप क्रेडिट कार्ड या फिर ऐसे प्लास्टिक की चीज़ को उस पर स्प्रेड करने के लिए, थिन लेयर बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से थोड़ी थर्मल पेस्ट अप्लाई कीजिए और क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड से उसे स्प्रेड करते जाइए और थिन लेयर बनाइए। उसके बाद हीट सिंक को उसके ऊपर रख दें और सारे स्क्रू को फिट कर दे हाथों से। और जब सारे स्क्रू फिट हो जाए उसके बाद फैन को फिर से इंस्टॉल कर दीजिए। और फैन कनेक्टर को आपको पर्टिकुलरली CPU के फैन कनेक्शन में कनेक्ट करना है। उसके बाद रैम इंस्टॉल करना तो बहुत ही इजी है। ये क्लिप को आपको अनलॉक करना है या फिर खोलना है, और पर्टिकुलर ये सिंगल चैनल सेटअप है तो दूसरे स्लॉट में मैं रैम इंस्टॉल करूँगा। मेरे पास 8 GB की सिंगल चैनल रैम है, तो पर्टिकुलर जो गैप होती है उसे मैच करके उसे दोनों हाथों से एंड में दबाइए। यहाँ पे ऐसे सेट करना है आपको, और जैसे ही दबाएंगे ऑटोमेटिक आपकी क्लिप बंद हो जाएगी, यानी कि रैम इंस्टॉल हो चुकी है। उसके बाद पावर सप्लाई इंस्टॉल करना है। यहाँ पे कोसायर का 650 वाट का पावर सप्लाई है। कुछ चैसी में पावर सप्लाई ऊपर आता है, कुछ चैसी में नीचे आता है, तो आपको देखना है सिर्फ कि फ़ैन नीचे की तरफ रहे या फिर जो हीट ट्रांसफ़र होती है वो केस के बाहर हो। गलती से आप इसे उल्टा फिट ना कर दें, और इस तरह से पकड़ के आपको आगे लाके सेट करना है और चैसी में उसे स्क्रू कर देना है। उसके बाद आपको मदरबोर्ड की IO पैनल फिट करनी है, तो सिंपली अंदर से उसे बाहर की तरफ लाइए और प्रेस कीजिए, और आप मोबाइल का कवर फिट करते हैं इस तरह से वो फिट हो जाएगी। उसके बाद केयरफुली मदरबोर्ड को चैसी के अंदर रखिए और सारे वायर्स को हटा दीजिए और क्लीन कर दीजिए, और केयरफुली रखिए ताकि कोई पार्ट गलती से डैमेज ना हो। उसके बाद सारे पोर्ट्स को आगे की तरफ देखिए कि वो मैच होके बाहर पॉप होते हैं। उसके बाद मदरबोर्ड को स्क्रू से माउंट कर दीजिए। जनरली 8 स्क्रू होते हैं मदरबोर्ड के। उसके बाद आपको मदरबोर्ड को पावर देने के लिए 24 पिन पावर कनेक्टर ज्वाइंट करना है। यहाँ पे मैं आपको डेमो एक्चुअली मदरबोर्ड बाहर हो तभी दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके। उसके बाद आपको CPU पावर करने के लिए CPU का 8 पिन पावर कनेक्टर भी कनेक्ट करना है। उसके बाद जो चैसी फैन होता है उसे मदरबोर्ड के पर्टिकुलरली चैसी फैन सॉकेट में पिन कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे फ्रंट में जो पिन्स है वो भी आपको कनेक्ट करनी है, तो उसे भी
पर्टिकुलर स्पेसिफिक पोर्ट में कनेक्ट कर दीजिए। आप मदरबोर्ड की यूज़र मैनुअल में वो पिन्स कहाँ पे लगेगी वो सब देख सकते हैं। अगर आपको मदरबोर्ड में देखेंगे तो वहाँ पे भी लिखा हुआ होता है, जैसे कि ये ऑडियो मॉड्यूल यहाँ पे फिट होगा, फ्रंट USB 2.0 मॉड्यूल पर्टिकुलर स्पेसिफिक पोर्ट में कनेक्ट होगा। उसके बाद यहाँ पे फ्रंट LED कनेक्टर्स है, पावर स्विच है, रीसेट स्विच है, उसके भी कनेक्टर पर्टिकुलर पिन में कनेक्ट करने होते हैं। उसके बाद अब बारी आती है केबल मैनेजमेंट की, यानी कि आप क्लीन अपना लुक दिखाना चाहे किसी को, क्योंकि आगे ग्लास बॉडी है तो वहाँ पे दिखेगा ट्रांसपेरेंट, तो उस तरह से केबल मैनेजमेंट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे हार्ड डिस्क और SSD आपको फिट करनी है, तो यहाँ पे स्पेसिफिक कंपार्टमेंट दिया गया है तो उसमें फिट कर दीजिए। SSD को भी फिट करके स्क्रू कर दीजिए और उसे भी इंस्टॉल कर दीजिए। उसके बाद पीछे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 2 केबल्स लगाने हैं, एक पावर केबल और यहाँ पे है SATA केबल। तो SATA केबल आपको मदरबोर्ड के साथ मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने SATA केबल कनेक्ट कर दिया है और पावर सप्लाई से निकला हुआ पावर केबल भी आपको कनेक्ट करना होगा। हर एक हार्ड डिस्क में अलग अलग ऐसे केबल या फिर कनेक्शन लगेंगे। और SATA केबल का जो दूसरा छोर है वो मदरबोर्ड के SATA कनेक्शन में लगा दीजिए। तो कुछ इस तरह से पीछे केबल मैनेजमेंट रफली दिख सकता है। तो लीड बन करके आपको उसे ध्यान से हाइड करना है। आप किसी दूसरे व्यक्ति की भी मदद ले सकते हैं उसे फिट करने में। एक बार फिट हो जाए तो यहाँ पे आप क्लीन लुक देख सकते हैं। फ्रंट से आपका PC कुछ इस तरह का दिखेगा। तो आपका PC बिल्ड हो चुका है। यहाँ पे PC आप देख सकते हैं कि शुरू हो चुका है। तो आप इस PC का परफॉर्मेंस टेस्ट देखना चाहते हैं तो कमेंट में जाके हमें बता दीजिए, हम बिल्कुल वो भी वीडियो आपके लिए करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। मैं आशा रखता हूँ कि आपको ये PC बिल्ड का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे PC बिल्ड के ऊपर पूरी सीरीज़ देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके वो सीरीज़ देख सकते हैं। वहाँ पे पर्टिकुलर कौन से पार्ट कैसे चूज़ करने हैं, बजट में कौन से पार्ट्स है, वो सारी चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से समझाई है। तो मैं अंकुर सतवर आपको मिलता हूँ और भी नए ऐसे एक्साइटिंग PC बिल्ड वीडियोज़ के साथ। आपका दिन शुभ रहे।